तो हेलो गाइस, सब कैसे हैं? मैं जानता हूँ ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों के लिए फिर से एक न्यू रिपेयर लेकर आ चुका हूँ वीडियो, ठीक है। जो कि ये बता दे रहा हूँ कि 140 से 440 वोल्ट तक का है, 5 kVA का। मैं बता दूं ये ट्रांसफार्मर है जो कि 7B 3.5 इंच में, ठीक है। जो कि ये 140 से 440 तक का है, ठीक है। तो इसका आउटपुट 200 से 250 तक रहेगा। यहाँ पे 4 रिले लगी है जो कि देख सकते हैं आप लोग। ये 6 प्रीसेट सर्किट है जो कि ये सर्किट खराब हो चुकी है, फिर से इसमें सर्किट अपना नया डालना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो कुछ इसका ज्यादा कनेक्शन नहीं है, मैं फिर बता दूंगा आप लोगों को। चलिए देखते हैं इसमें ट्रांसफार्मर को कस लेते हैं, फिर आगे वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों ये अपनी पावर मैन की रिले है जो कि देख सकते हैं 4 रिले लगी है, ठीक है। उसमें छोटा छोटा जो ट्रांसफार्मर लगा है, अगर ट्रांसफार्मर अगर सही होगा तो ठीक है वही रहेगा, नहीं तो उसको चेंज कर दिया जाएगा, ठीक है। अपनी ये 6 प्रीसेट सर्किट जो है गुरु की थी, तो ये दूसरा लग जाएगा, 6 ही प्रीसेट लगेगा, लेकिन गुरु की नहीं लगेगा, कोई दूसरा कंपनी लगेगी, ठीक है। ये भी हमको लग रहा है कि ये सर्किट खराब हो चुकी है, ठीक। ये इसका ट्रांसफार्मर जो कि जला हुआ था, अब यहाँ पे दूसरा ट्रांसफार्मर मैंने भर लिया है उसे, मतलब इसका वायर छील के, और यहाँ पे इसकी बॉडी में कसा जाएगा। फिर उसके बाद टेस्टिंग के लिए जाएगा, तो फिर अपना जब टेस्ट हो जाएगा तो बंदा लेके जाएगा, घर जाएगा कस्टमर, अपना खुश हो जाएगा, ले जाकर चलाएगा, तो ठीक है दोस्तों। ये सिंगल से लगा है, डबल फेस भी है, जो कि न्यूट्रल फेस भी चलेगा, डबल फेस भी चलेगा, जो मर्जी है वो चलाइए आप लोग।